Hai Bu. Hai. Nice berkasa Adam. Wah, dah, we thought you were kidnapped. Okay. Yes, I'm fine. Pemeranch. Okay, you get. Baca tiga. Tiga ayat. Thank you.
이런 건데? 뭐 하나? 알지. ॐ शान्तिमिरन्तस्य ज्ञानञ्जनशलाकय चक्षुर्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकाय तदाले कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय हे कृष्णा करुणासिन्धु दीनबन्धो जगत्पते गोपेश गोप्याकान्त श्रीराधकान्त नमस्ते ञ्चन गौरङ्गे श्रीराधे वृन्दावनेश्वरी शिशुपानुसुते देवी ब्रह्मा वृन्दाय तुलसीदेव्याय केशवश्च कृष्णाभक्तिप्रदेवी सच्चिवच्छै जय श्री कृष्ण चैतन्ना प्रभो नितानन्द श्री अद्वैत गदाधार शिव श्री गौरभक्तवृन्द हरे कृष्ण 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 Then I want to bring my obeisances to all our Rupanu Guru Varga and especially to Pujipad Siddha Maharaj who is here assembled together with us and all devotees, God brothers and sisters and guests. Hare Krishna, welcome. Angrezi mein bhasha? Ki Hindi mein le bhas? English. Who is understanding English here? Everybody. Who is understanding Dutch? Everybody. So, where in Holland? Maharaj doesn't speak Dutch. Maharaj Hindi. Swagat hai yahan pe. Iedereen is van harte welkom op deze voortuinlijke dag. Met name de vaders. In Nederland of in de wereld is vandaag, welke dag is het? Vaderdag. Nou, iedereen wordt van harte gefeliciteerd namens Stichting Bhakti Holland op zijn vaderhood, vaderschap en natuurlijk de moeders ook. So, zonder moeder is ook geen vaderdag. Dus we moeten goed begrijpen, als we zeggen vaderdag, dan is het inclusief moeder. Want je kan die vader niet nemen zonder die moeder. Want Krishna zegt, aham bija pitama. Krishna zegt, ik ben de vader, de zaadgevende. Maar aan wie geeft hij de zaad? Aan Prakriti, aan de moeder. Moeder aarde. En moeder aarde kan zoveel mooie eigenschappen en creaties manifesteren, waardoor wij kunnen leven. Zo we zien,
Een voertuig of een vervoermiddel wat wij gebruiken is gepaard met twee wielen. Een man en een vrouw, een min en plus. In alles, in alle hoedanigheid zien we dat er gezamenlijk gaat. Maar achter deze voertuig zit een bestuurder. En deze bestuurder, die heet Krishna. Of de Allerhoogste die we noemen. Zonder hem om te zeggen, het lichaam wordt vervoerd door mij. En als we analyseren wie ben ik, het lichaam ligt daar op het moment en het ik is eruit. En dan zeggen we, wat is eruit? Zeggen ze, energie is eruit. De bestuurder van het lichaam is eruit. Maar het wordt gezegd in de Srimad Bhagavad Gita, dat deze bestuurder die zit samen met een andere bestuurder daarbinnen. En dat is Paramatma. So, Atma en Paramatma, both is there. Alle twee zitten daar in het lichaam. En de beste vriend, de allerbeste vriend hebben we vaker gesproken, is Paramatma. Hij laat ons nooit in de steek, nimmer in de steek. Waar wij gaan, waar we ons bevinden. So, deze Paramatma, omdat het Krishna zo watsalya is, hè, zo genadig is, manifesteert hij ook als Sri Guru Varga. Zo, Sri Guru Varga, we zien onze Guru Parampara hier. En het enige doel wat ze hebben in het leven is om deze vervoermiddel te gebruiken, om dat die enige doel te bereiken. Die absolute doel te bereiken. En het absolute doel is wat? Liefde voor dat object die wij noemen Prem of Ananda. En iedereen in deze creatie die zoekt Ananda, Prem, happiness, peacefulness. De andere naam van God is happiness, peacefulness, Ananda. We noemen Satchit Ananda. Maar het is één, alleen het manifesteert voor ons waarnemer in drie vormen. Zoals we deze liefde zoeken, dan vinden we dat in de vertegenwoordiger van deze absolute waarheid. En dat absolute waarheid is Sri Guru Padma. En Sri Guru Padma, die manifesteert in sadhus. En deze sadhus, die kunnen natuurlijk in Vrindavan blijven. Ze hebben niks tekort aan, want Krishna belooft, degenen die in mijn huis verblijven, die zullen nooit honger lijden. En het geschriften zegt, Vrindavan is het huis van Krishna. En diegenen die daar wonen, die hebben altijd te eten. Dus waarom moeten ze dan rondreizen dan? Prashna ye hai, ki Sant Mahatma ke liye Vrindavan mein sab kuch khane peene ki hai. To phir wo kyun Bharat se bahar nikalte hain? Kyun? Kuch logon ke mat hai ye ki paise ke liye. है? लेकिन ये बेवकूफी है क्योंकि वहां पे तो खाने पीने के कृष्णा सब कुछ देता है लेकिन कृष्णा में एक करुणा मर्सी कृष्णा है फ्रॉम खनाद एंड इज अ खनाद इज व्हाट ओम अंदर सील दी हंकर ना दिस वार लिव्ड दी टू बेगेलाइडन टू हेल्प एंड daarom komen heiligen van ver om ons te begeleiden zodat wij het pad kunnen begrijpen want wij zitten ons onheugelijke tijd in deze lichaam of andere lichamen die we noemen hindoe, moslim, christen, joden, man, vrouw en dat is eigenlijk de dag van vaderdag om te beseffen wie is deze vader wie ben ik en wie deze vader is eigenlijk is het het zaad wat we krijgen en dat we krijgen een vorm is dat de vader of is het de absolute vader. En dat is maar één. Dus we hebben allemaal één vader. En we moeten proberen deze vader te begrijpen. Zodat we liefde kunnen cultiveren voor hem. En ik wil het woord natuurlijk geven aan Pujabha. Zit er maar uit. En hij gaat ons helemaal in een diepe nectar brengen. Het vervolgprogramma is elke dag tot donderdagavond. En ik denk, Achyutananda Prabhu kan straks later nog beter uitleggen wat de bedoeling is hier allemaal. Ik wil het hierbij laten, want je kan voor de rustig pas in de wereld, je hebt het aan de provision of your own. Jana Dimanasya Genam Jana Salapya Chakshur Milpamyena Tasmi Sri Guru Deva. So first of all, I want to thank Pujyapada Bhaktivedanta Sridhar Maharaj for coming to Holland again and again. It's always so much nectar what he's
speaking to us. So, and especially on this special day, today it's Father Day. So, it's good to know who is our real Father. We have to think about this, especially on this day. So, and who can better explain this than Maharaj? This is the mercy of Sri Guru. Guru, our connection between Radha Krishna and us. He is sending Sridhar Bhaktivedanta Sridhar Maharaj to us to explain who is our real father. Maharaj has always been in the best association. I know him for quite a long time, and he took initiation from Maharaj, your guru Maharaj, Bhakti Sirup Siddhanta Goswami Maharaj, and took so much siksha from Srila Gurudev, Srila Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj. So, and this now he is giving to us. So we are very fortunate to have him here. And I want to tell everybody, keep your attention for this whole week, because this is so much mercy what we are getting here. Because Prabhupada said, we are for many, many lifetimes traveling from body to body, searching for happiness. But the only real happiness is finding your real identity. And now we have this connection with Guru, Father. So we are so fortunate. But we have to not only listen, also practice. So listening and practicing, this is the meaning. So I want to give the word to Maharaj and thank him again for coming. Hare Krishna. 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 I can speak in Hindi and this boy to translate, right? Kanga Yavatsa. Om Jnanati Virandhasya Jnana Anjana Salakaya Chaksor Nimilitam Jena Tasmai Sri Gurave Namah Gurave Gaura Chandraya Radhikaya Istadale Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadbhaktaya Namo Namah Vanchakalpatarubhasa Kripa Sindhu Bhayavacha Patitanang Pabunibho Vaisnave Bho Namo Namah Namaha Vadanaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratvise Namah He Krishna Karuna Sindho Dinabandho Jagatpate Gopesah Gopika Kanto Sri Radha Kanta Namastute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneswari Vrishabhana Sute Devi Pranamami Vrindai Tulasi Devai Priyai Kesavasacha Krishna Bhakti Pradi Devi Satyavatai Namo Namah Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaur Bhakta Vrinda Bolo Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Bolo Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Rama
सर्वप्रथम मेरे गुरुपाद पद्मा नित्रिला प्रविष्णु विष्णुपाद अष्टोत्तर शतश्री श्री श्रीमद भक्ति श्री रूप सिद्धांत गोस्वामी महाराज जी के चरण कमल में अनंत कोटि साष्टांग दंडवत प्रणाम करता हूँ। तत्पश्चात मेरे शिक्षा गुरुदेव नित्रिला प्रविष्णु विष्णुपाद अष्टोत्तर शतश्री श्री श्रीमद भक्ति वेदांत श्रील नारायण गोस्वामी महाराज के चरण सरज में श्रद्धा पुष्पांजलि अर्पण करता हूँ। उपस्थित वैष्णव वैष्णवी माता पिता भाई बहन सभी को मैं यथायोग्य प्रणाम करता हूँ। आज हम लोगों का बहुत बहुत ही अच्छा दिन है। ठाकुर जी आज हमें भगवत कथा भगवत कीर्तन और सत्संग का भगवान आज हमें सौभाग्य प्रदान की है। श्री शंकर जी कहते हैं पार्वती साधारण भाग्य से ये जीवन में भगवत कथा और हरि कीर्तन साधारण भाग्य से जीवों को प्राप्त नहीं होता है। शंकर जी कहते हैं पार्वती ये जीवन में ये हरि कथा सत्संग का मिलता है। बोले अति हरि कृपा जा पर होइ पाब देहि इह संगत सोइ। बोले पार्वती बोले अति हरि कृपा जा पर होइ। बोले जिसको पर में भगवान की अति अति मतलब विशेष कृपा हो तभी ये जीव को कहीं भक्तों का संग और ये हरि कथा तभी जीवों को प्राप्त होता है। कहते भैया ये अति हरि कृपा किया है। जीव को ऊपर में जब अति मतलब विशेष कोई कृपा हो बोले ये अति हरि कृपा किया है तब श्रीमान महाप्रभु श्री रूप गोस्वामी को कहते हैं बोले ब्रह्मांड भ्रमित कौन भाग्यवान जीव कृष्णा गुरु प्रसाद पाए भक्ति लता भी। महाप्रभु कहते रूप गोस्वामी बोले ब्रह्मांड भ्रमित कौन भाग्यवान जीव कदी ये ब्रह्मांड भ्रमण करते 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 कोई विशेष विशेष जो सौभाग्यवान व्यक्ति कहते वो विशेष सौभाग्यवान कौन है कहते जिन्होंने पूर्व पूर्व जन्म में गुरु वैष्णवों का जिसने सेवा की है ठाकुर जी की जिसने सेवा की है अनजान बाजान अवस्था में किसने अगर पूर्व पूर्व जन्म में भगवान उनको भक्त के लिए कोई भक्ति उन्मुखी कोई सुकृति की तो बोले वही व्यक्ति ही गुरु जी और भगवान का कृपा से उसको ये सद्गुरु प्राप्त होता है और ये सद्गुरु से ये कृष्णा भक्ति लता रूपी ये बीज तभी ये जीव को प्राप्त होता है। हाँ बोले किसको जिसको इसी संसार का बंधन सारे समाप्त हो गया संसार में और उसको दुख कष्ट भोगना नहीं। अभी ठाकुर जी अपना धामों में हाँ बैक टू गॉड है अपना घर में अभी ले जाना चाहते हैं भगवत धाम में जीव को ले जाना चाहते हैं। कहते तभी ये जीव को कहीं जीवन में सत्संग और भगवान की कथा तभी प्राप्त होता है। इसलिए कहते अति हरि कृपा मतलब है समझो हमारे सारे संसार का बंधन समाप्त हो गया। संसार में दुख कष्ट अभी हमने भोग नहीं करना। ठाकुर जी अपना धाम में बुला रहे अपना घर में हमें बुला रहे हैं। इसलिए बोल अति हरि कृपा जा पर होई पाप दही यह संगत सोई। इसलिए गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं जगत में दो चीज की बड़ी दुर्लभता है। कौन सा चीज जगत में दुर्लभ है बोले सत्संग और हरि कथा तुलसी दुर्लभ तो है। कदि जीवन में संतों का संग और भगवान की जो कथा कदि ये दो चीज जगत में बड़ी दुर्लभ है। सब माता पार्वती
शंकर जी से प्रश्न करती हैं, कहते प्रभु आप बता रहे हो सत्संग गति दुर्लभ संसार, हाँ जगत में सत्संग बड़ी दुर्लभ पार्वती, बोले दुर्लभ कहाँ है, ये तो बड़ा सुलभ है, जैसे यहाँ कथा हो रही है, हाँ कोई साधु आए कोई भक्त लोग आए, बैनर लगाते हैं इंटरनेट में दे देते हैं, भैया कथा हो रही है आओ भगवान की कथा सुनने के लिए, कभी ये दुर्लभ कहाँ, ये तो सुलभ हो गया, हाँ ये तो सुलभ हो गया। तो आप बता रहे हो सबसे संगति दुर्लभ संसार, जगत में भगवान की कथा दुर्लभ है, ये तो सुलभ है, लेकिन शंकर जी कहते पार्वती ये तो सब कुछ करेंगे लेकिन कोई आएगा नहीं, यहाँ पर कोई नहीं आएगा, आप शराब दुकान में जाओ लाइन लगे हुए देखो, किसी सिनेमा में जाओ गंदी गंदी बेकार कोई चीज नहीं बेकार है, लेकिन आधा घंटा पहले वहां जाएंगे लाइन लगाएंगे टिकट देंगे गंदी गंदी चीज को देखेंगे बुद्धि खराब करेंगे, लेकिन शंकर जी कहते पार्वती लेकिन कहीं हरि कथा हो भगवान की कीर्तन हो। शंकर जी कहते हैं बोले आप सर अति कठिनाएं राम कृपा बिनु आए न जाए, कहते पार्वती आप तो यही सर अति कठिनाएं, ये हरि कथा में सहज में कोई नहीं आ सकते पार्वती, पर अति कठिनाई बहुत कठिन है ये हरि कथा में आना, पाव देही या संग तस्वी पार्वती, साधारण भाग्य से हरि कथा हरि कीर्तन में कोई नहीं आएगा पार्वती, और ये हरि कथा की इतने महत्व है, जब शंकर पार्वती की शादी हुई आप तुलसीकृत रामायण में देखो, जब शंकर पार्वती की शादी हो गई, शादी को बाद में शंकर जी पार्वती को प्रश्न करते हैं, बोले पार्वती तेरे को क्या चाहिए, तुमने इतने कष्ट तुमने क्यों उठाए, इसलिए पार्वती का एक नाम है अपर्णा, पार्वती का एक नाम है अपर्णा, बोले अपर्णा क्यों नाम पड़ा, बोले शंकर जी को पाने के लिए पार्वती ये बेल वृक्ष को नीचे बैठ करके कठोर तपस्या की, वो अपने आप वृक्ष से जो बेल पता अपने आप गिर जाता था, मैया पार्वती उसको खा खा करके तपस्या की, और बाद में उसने ये बेल पता भी खाना उसने छोड़ दी, इसलिए उसका नाम अपर्णा, अ मतलब नहीं पर्णा मतलब पत्ता, जिसने पत्ता भी खाना छोड़ दिया शंकर जी को पाने के लिए कठोर तपस्या की। जब कथा के बाद में शंकर जी जब शादी को बाद में शंकर जी पार्वती से पूछे, बोले पार्वती तेरे को अभी क्या चाहिए बताओ, तुमने इतने क्यों तपस्या की और इतने कठोर व्रत तुमने क्यों किए मेरे को पाने के लिए, तुम्हारी क्या इच्छा है आप बताओ, शादी के बाद में अगर पति पत्नी से प्रश्न करता है तेरे को क्या चाहिए अब लोग क्या बताओगे, क्या बताओगे, बोले चलो कहीं हनीमून मनाने जाएंगे, नहीं तो मुझे कहीं सिनेमा ले चलो, हाँ नहीं तो मेरे लिए बढ़िया बढ़िया साड़ी ले आओ गहना ले आओ, पत्नी क्या बोलेगी यही बोलेगी, लेकिन पार्वती ये जगदम्बा जग जननी वो क्या कहती हैं, बोले हे शंकर जी केवल एक लोभ से मैंने आपका तपस्या की है, केवल एक लोभ से, बोले भैया क्या लोभ है, केवल भगवान की कथा की लोभ है पार्वती, हमें और कुछ नहीं चाहिए, केवल मुझे भगवान की कथा सुनाओ, कथा सुना करके मेरे हृदय को आप शांत कर दो और किसी चीज हमें नहीं चाहिए, केवल कथा लोभ से हमने आपकी तपस्या की, इसलिए समझो ये भगवान की कथा कितने दुर्लभ है भगवान की कथा, इसलिए ब्रज की गोपियां कहती हैं कहीं कहीं पर भागवत में जो कथा को अलग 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 नाम दिया है, कहीं पर ये भागवत को शराब बताया, शराब मतलब मद, शराब क्या बोलते हैं दारू, इसलिए कहीं कहीं पर भगवान की कथा को ये दारू बताया, हाँ कहीं आसव बताया, आसव मतलब होता है शराब,
कहती है भगवान कथा की इतने बड़े नशा है, ये इतने बड़े नशा है, दारू पियो उसका नशा तो उतर जाएगा, लेकिन भगवान की कथा भी अगर कोई नशा को पान किया तो दारू को पान किया तो ये नशा कभी नहीं उतरती, ये नशा बढ़ती जाती है हर समय, हाँ ये हर समय ये नशा बढ़ती जाती है। जगत में अगर पिता अगर दारू पीता है, पिता अगर दारू पीता है, कोई भी पिता अपना बच्चे को कभी नहीं बताएगा तू दारू पी, क्योंकि उसको पता है जो दारू है गंदा चीज है, ये दारू अच्छी चीज नहीं है, गंदा चीज है। कभी भी कोई पिता अपना बच्चे को नहीं बताएगा तुम दारू पी, अगर भले ही खुद पिता है लेकिन कभी नहीं बोलेगा तू दारू पी। लेकिन ये जो भगवान की कथा रूपी जो दारू है, भगवान की कथा रूपी जो शराब है, हाँ ये जो दारू है, कहते अगर इसको किसने एक बार पी लिया, ये कथा नशा अगर किसको एक बार चढ़ गया, वो चाहेगा ये नशा सबको, वो बोलेगा ये नशा सबको, सबके सब ये कृष्ण कथा रूपी नशा को सबके सब पान करे। अगर पिता अगर पी लिया तो बेटे को कहेगा बेटा तू जरूर एक बार पी कर दे, कितने इसमें आनंद है तू एक बार पी कर दे, हाँ वो अपना बेटे को बोलेगा और अपना पत्नी को भी बोलेगी एक बार कृष्ण कथा राम कथा तो पी करके देखो, भगवान कथा तो पान करके देखो, उसमें क्या नशा है, उसमें क्या आनंद है। अगर कोई नहीं पिएगा तो वो क्या करेगा, वो अपना हाथों से पैसा देकर पिलाएगा, ये हाथों से पैसा देकर पिलाएगा, जैसे आप लोग हो, हाँ एक बार गुरु जी को पास से ये कृष्ण कथा रूपी दारू को एक बार कृष्ण कथा को अपने पान किया, अभी खुद पैसा लेकर इसका रेंट लेकर के इसको किराया लेकर के सब लोगों को बुला रहे हैं, भैया एक बार आओ भगवान की कथा सुनो, भगवान के नाम लो, भगवान की भजन करो। कर जो पिएगा एक बार इस कोशिश करेगा सबको पिलाने के लिए, इसलिए ये ब्रज की गोपियां करिए भ्रमर गीत में ये गोपियां कहती हैं, बोले खबरदार ये साधुओं को पर विश्वास मत करो, कहते इनका पल्ले में मत पड़ा करो, ये स्वयं का घर गया, अपना परिवार गया, सबके सब छोड़े हैं, हाँ खुद कृष्ण कथा पी कर मत वाला है, और क्या बोलेंगे श्रीमद् भागवत कथा को अपना बगल में दबा करके, बोले देखो भैया कोई पैसा नहीं लगे, आओ बिना पैसा की कथा सुनाएंगे, आओ आप बिना पैसा की कथा सुनाएंगे, और कथा सुनाते सुनाते ऐसे पागल बना देंगे सबको, ऐसे पागल बना देंगे, हाँ खुद तो उसी पागल में रम रहे हैं और सारा दुनिया को उसी कृष्ण कथा पागल में सबको बना करके, हाँ सबको बना करके ये कृष्ण कथा को पिलाते रहते हैं। इसलिए बोले कहीं कहीं पर ये भागवत कथा को कहते भागवत कथा को हरि कथा को भागवत में ये दारू बताए, कहीं कहीं पर ये भागवत कथा को बताए ये बहुत बढ़िया दवा है। ये भवसागर से अगर कोई पार होना चाहते हैं कहते सबसे बढ़िया दवा क्या है, हाँ जन्म मृत्यु दुख कष्ट जरा व्याधि इसका सबसे बढ़िया दवा दिया है भागवत ने बताया, ये भगवान की जो कथा है ये सबसे बढ़िया मीठी दवा है। हाँ इसलिए श्री सुखदेव गोस्वामी कहते हैं बोले निवृत तस्य रूप गीय मनात् भव औषध छत्र मनोभिरामात् कह उत्तम श्लोक गुणानुवादात् पुमान विरज्जत बिना पशुघ्नात्। बोले निवृत तस्य रूप गीय मनात् बोले भव औषध छत्र, बताया भगवान की कथा, ये भव मतलब ये जन्म मृत्यु दुख कष्ट से अगर कोई निकलना चाहते हैं बोले क्या करो, क्या करो बोले भगवान की कथा को पान करो, भगवत कथा को पान करो, भगवान की कथा सबसे बढ़िया दवा है। बोले दवा तो अक्सर करके अब एलोपैथी की दवा का बहुत कौड़ी होती है, इसलिए हम झट टैबलेट मुंह में देकर ना वो झट पानी से अंदर में झट पानी देकर के अंदर में निकल जाते हैं। कहते दवा तो अक्सर करके कड़वी होती है, क्या भगवान की कथा ही कड़वी नहीं? बोले नहीं,
बल कर्ण अभिरामात बल भगवान की जो कथा है ये कान और हृदय को दोनों को रस देने वाले हृदय और कानों को ये दोनों आनंद देने वाले हैं तभी तो आप लोग ने घर छोड़कर यहाँ पर बैठे क्यों घर छोड़कर यहाँ पर आए हो बल भगवान की कथा सुनने के लिए इसलिए भगवान की कथा में इतने आनंद है भगवत कथा में इतने रस है इसलिए श्री भागवत में श्री पृथु महाराज भगवान से प्रार्थना करते बोले प्रभु मेरे को 10,000 कान दे दो बोले मेरे 10,000 कान दो बोले 10,000 कान बोले ये दो कान तो बढ़िया लग रहा है ये 10,000 कान यहाँ दो कान हो जाए यहाँ सारा शरीर में कान ही कान हो जाए अच्छा थोड़ी लगेगा बोले 10,000 कान क्यों मांग रहे हो बोले हे प्रभु तुम्हारी कथा ये दो कान में सुन करके तुम्हारी कथा में इतने मीठा है कथा में इतने रस है ये दो कान से सुन करके हमें आनंद नहीं मिला अगर 10,000 कान हो जाए 10,000 कान का मतलब क्या है बोले कान तो दो ही रहे कान तो दो ही रहे लेकिन ये दो कान में इतने शक्ति मिले जैसे 10,000 कानों में जितने शक्ति है ये दोनों कानों में उतना शक्ति दे दो मतलब नित्य निरंतर कथा को पान करते रहे दिन रात तुम्हारी कथा को पीते रहे हाँ इसलिए दूसरा अर्थ है जैसे यहाँ कथा हो रही है और भी तो कई कथा होती होगी और भी तो कई कथा होती होगी मतलब कहीं का कथा चुभ नहीं जाए जहाँ जहाँ कथा हो रही है वहीं वहीं पर पहुंच करके सारी कथा को हम पान करते रहे सारी कथा को पीते रहे इसलिए बोले हमें 10,000 कान दे दो प्रभु जी तभी आपकी कथा सुन करके हमें आनंद होगा कहते श्री रूप गोस्वामी क्या कहते हैं कहते रूप गोस्वामी कहते हैं बोले तुंडे तांडव नृत्य विदनुते तुंडा बलि लब्धे कर्ण क्रड़ो कड़बिनि घटयते कर्णा बुधेव स्प्रिया चेत प्रांगण संग निरचयते सर्वे इंद्रियाणां कृते न जाने जनित किम अद्भुत कृष्ण दिवर्णदय बोले हे प्रभु तुम्हारे नाम में इतने रस है तुम्हारी कथा में इतने रस है तुम्हारी कथा में और नाम में तुम्हारी कथा नाम सुनने के लिए आप केवल दो ही कान दे दिए बोले कर्ण करो कड़मिनि घटयते बोले अगर करोड़ों करोड़ अगर कान हमें मिल जाता हाँ तभी तुम्हारी कथा सुन करके आनंद मिलता कि तुम्हारे नाम में कितने मीठा है उसको पीने के लिए एक जीवा क्यों दे दिया बोले तुंडे तांडवन वितन होते तुंडा वली लब्ध है जब ये जीवा के ऊपर में भगवान का नाम उच्चारण होता है लगता है अर्बुद अर्बुद हाँ अर्बुद पर करोड़ों करोड़ जीवा क्यों नहीं दे दिया एक जीवा में तुम्हारे नाम को लेकर के हमें आनंद ले आ रहा बोले जब हृदय में प्रवेश करता है ठाकुर जी का नाम हृदय में लगता है नाम नहीं कथा नहीं कदमान रस बरस रहा है हृदय में अमृत की धारा बरस रही है इसलिए बोले भगवान की जो कथा है बोले हृदय कर्ण रसायन जो कान और हृदय को वो रस देने वाले आनंद देने वाले हाँ इसलिए बोले भगवान की जो कथा है वो कथा नहीं सबसे मीठी दवा है सबसे बढ़िया दवा है भगवान के नाम है भवसागर से पान पार होने के लिए कहीं कहीं पर भगवान की कथा को रसायन बताया कथा को रसायन रसायन है कर 10 तरह का जड़ी बूटियों की तरह बनता है 10 तरह का जड़ी बूटी से ये रसायन बनता है जिस रसायन को पान करने पर कर शरीर का जितने सारी बीमारी है सारी बीमारी सही हो जाती है कर भगवान की कथा को रसायन किसने बताया बोले भगवान कपिल देव अपना माँ को बताते हैं बोले माँ अगर तुम ये भवसागर से पार होना चाहते हो जन्म मृत्यु दुख कष्ट से तुम निकलना चाहते हो माँ तू केवल एक ही काम कर बोले क्या बोले मेरी कथा को सुन कहते मेरी कथा को सुन
मेरे भक्तों से मेरी कथा को सुन, कथा सुनते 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 तुम भवसागर से देखोगे पार हो गया। इसलिए यहाँ पर रसायन बताया, बोले सतांग प्रसंगात मम वीर जसंभितो भवन्ति हृत्कर रसायन कथा ताजो सना आसु अपवर्ग वर्तमनी श्रद्धा रति भक्ति अनोक्रमिस। बोले माँ मेरे भक्तों को मुखार बिंद से तुम जब कथा को सुनोगे, क्या तो कथा में बड़े बीजवर्ती बड़ा बलवान वो कथा है, अगर ये कथा सुनने पर तुम्हारी कान और हृदय ये दोनों को ये रस देने वाली रसायन कथा है, अगर ये कथा सुनोगे तो क्या होगा, बोले अपवर्ग वर्तमनी। कहते ये कथा बोले प वर्ग मतलब होता है प फ ब भ और म, ये प वर्ग है, ये हिंदी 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 का जो लेटर है वो हिंदी लेटर में प फ ब भ और म, कहते ये जो प वर्ग है ये संपूर्ण खत्म हो जाएगी तुम्हारी। बोले प में मतलब क्या, बोले प में परिश्रम, फॉर्म में जो हम परिश्रम करते हैं संसार में, हम कितने परिश्रम करते हैं संसार में, कितने सवेर से लेकर शाम तक कितने हम कठोर परिश्रम करते। बोले माँ जब तुम ये हरि कथा सुनोगे तुम्हारी ये सारे परिश्रम सार्थक अदा हो जाएगा। कुल मतलब क्या है, कहते एक एक विषय लोग भी संसार में परिश्रम करता है, लेकिन एक भक्त भी परिश्रम करता है। एक संसार के लोग देखो अपना बीवी बच्चे के लिए दिन भर कितने कठोर परिश्रम करता है, एक भक्त देखो वो भी तो दिन भर काम करता है, लेकिन एक विषय काम कर रहा है और एक भक्त काम कर रहे हैं, बोले दोनों में क्या फर्क है। एक भक्त जो परिश्रम कर रहा है वो किसके लिए परिश्रम करता है, बोले भगवान के। इसलिए भक्ति विनोद ठाकुर कहते हैं बोले तुम्हारा सेवाए दुख है जत सेवता परम सुख, सुख सेवा सुख दुख परम संपद नासया विद्या दुख आत्मनिवेदन तू आप दे करी हाई नो परम सोखी। भक्त मुनि ठाकुर कहते हैं भक्त जब परिश्रम करता है किसके लिए, पैसा कमाता है, लेकिन वो पैसा का लक्ष्य क्या है, ठाकुर जी की सेवा में। घर को भी अपना घर को भी साफ करता है, घर को क्या मानता है, बोले भगवान का मंदिर, ठाकुर ने ये घर दिया है, ये घर ठाकुर ने ये घर दिया है, रसोई बनाता है बढ़िया बढ़िया रसोई बनाता है चकाचक बढ़िया बढ़िया रोज रोज तप्पू और स्वागत और क्या, हाँ बढ़िया बढ़िया भगवान रसोई बनाता है, रसोई क्यों बना रहे हैं, बोले ठाकुर जी की सेवा के लिए रसोई बनाता है, भगवान के लिए रसोई बनाता है। इसलिए भक्त का जो परिश्रम है ये परिश्रम का सार्थकता है, क्यों, ये भगवान के लिए पापा मतलब होता है परिश्रम, कभी जो परिश्रम ये जो भक्त परिश्रम करता है ये परिश्रम से उसको भगवत प्राप्ति हो जाएगी। लेकिन एक संसार की व्यक्ति वो भी दिन भर पैसा कमाता है, वो भी रोसे बनाता, वो भी घास को साफ करता है, लेकिन वहां मैं और मेरा दे तेरी ये माया, ये संसारी को मैं और ये शरीर संबंध मेरा है, इसे मैं मेरा मान कर करता है, इसलिए संसार की उसके बंधन का प्राप्त होता है। इसे भक्तिमान ठाकुर क्या कहते हैं, बोले जे दिन गृह भजन देखे गृह ते को लक भायो, जे दिन गृह भजन देखे गृह ते गोलक भाय, जब गृह भजन देखी गृह ते गोलोक भाय, जब घर में हरि कथा हरि कीर्तन भजन हो, भक्त का जो परिश्रम है उसका गृह गृह नहीं, उसका गृह तो भगवान का धाम है, क्योंकि वो सब कुछ भगवान की सेवा के लिए करता है। इसलिए प मतलब होता है परिश्रम, उसका सारे परिश्रम सार्थक होता हो जाता है। बोले प बोले फ, बोले फ मतलब होता है फेन, फेन मतलब होता है झांक, जिसको झांक कहते फोम कहते, फ समझ रहे हो, फ बोले फेन झांक है,
इसलिए कभी कभी इसलिए कभी कभी हम संसार में इतने परिश्रम करते हैं, परिश्रम करते करते मुंह से झाग फैन फोम निकल आता है, इसलिए परिश्रम कर इतने परिश्रम कर वो संसार में करते हैं, कठोर परिश्रम करते संसार के लिए, अपना बीवी बच्चे संसार के लिए बड़े परिश्रम करते हैं, लेकिन कहते भगवान कहते माँ जब तुम सत्संग करोगे, जब हरि कथा सुनोगे, तुम्हारी वो जो परिश्रम है, हाँ वो जो परिश्रम है संसार के लिए, कहते अपना पत्नी कौन है उसी समय, बोलो वो भी गुरु जी का सेविका, मैं भी गुरु जी का सेवक हूँ, मैं भी कृष्णदास और पत्नी भी कृष्णदास, बोले बच्चे सब ठाकुर जी के बच्चे, भगवान जी के बच्चे दिए, घर में सबके सब भगवान की भक्ति करते हैं, घर में सबके सब ठाकुर जी का, हाँ ठाकुर जी का नाम लेते हैं, गुरु जी की आश्रय लिए हैं, वो जो परिवार उनका जो परिवार है वो कृष्ण का संसार है, वो भगवान का संसार है, क्योंकि संसार में सबके सब ठाकुर जी की भक्ति, हरि कीर्तन, सबके सब भगवान की भक्ति करने वाले हैं, इसलिए संसार के लिए जो करते करते तुम्हारा जो फेर निकल जाता है परिश्रम, कहते तो वो बंधन का कारण नहीं होता है, हाँ इसलिए सबके सब घर में बोलो हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, सबके सब कृष्ण का संसार है, इसलिए फ मतलब होता है फेंट, बोले उसका सब साथ, बोले ब मतलब होता है प फ ब मतलब होता है व्यर्थता, यूजलेस बेकार है, हाँ ब मतलब होता है माँ, ये जो ब मतलब जो व्यर्थता, संसार में हम जो कुछ करते हैं उसका कोई लाभ नहीं, क्योंकि संसार में कोई किसी का है नहीं, लेकिन जो जब हम साधु संघ में हरि कथा सुनेंगे, जो हरि कथा सुनते सुनते भगवान का प्रति हमारी प्रेम आएगा, प्रेम आने पर कभी उसका जो कुछ वो करता है उसमें व्यर्थता नहीं, बेकार नहीं, क्योंकि वो गुरु वैष्णव को साथ में, भगवान को साथ में संबंध जोड़ करके सारे काम करता है, इसलिए उसका परिश्रम का व्यर्थ नहीं, उसका परिश्रम सार्थकता है, इसलिए प फ ब बोले भ, कहते भ मतलब होता है भय, कहते भक्तों का कोई भय नहीं, कहते भगवान के भक्तों का कोई भय नहीं, क्योंकि ये भगवान का चरण में ये समर्पित होते हैं, ठाकुर जी का चरण में, इसलिए वृंदावन का ठाकुर कहते हैं बोले काल चक्र डराए देखिया विष्णुदास, सारा दुनिया मृत्यु का डरते हैं, सारा दुनिया मृत्यु का डरते हैं, लेकिन भक्तों का, भक्त मृत्यु को नहीं डरते हैं, मृत्यु भक्तों को देखकर डरता है, क्योंकि ये भक्त लोग दिन रात भगवान की भक्ति करते हैं, भजन करते हैं, इसलिए बोले अशोक भये अमृत आधार तुम्हार चरण दोए ताहते खान विश्राम लभिया छाड़िनो भवे भय, संसार भय उनको दूर हो जाता है, क्योंकि भगवान का चरणों को भक्त लोग आश्रय करते हैं, अशोक अभय और अमृत ये भगवान का चरण है, इसलिए कहते जो भय मतलब जो भक्तों का ये कोई भय नहीं रहता है, हाँ ये भक्तों का भय नहीं रहता है, बोले माँ, बोले माँ मतलब होता है मृत्यु, कहते ये भक्तों का मृत्यु नहीं होता है, इसलिए हम लोग क्या कहते हैं जब किसी गुरुवर का शरीर छोड़े, हम कहते हैं इनका तिरोभाव महोत्सव, हम कहते हैं भक्तों का तिरोभाव महोत्सव है, हम मरना नहीं कहते भक्तों के लिए, महोत्सव कहते हैं, बोले महोत्सव क्यों कहते हैं, बोले यहाँ पर तो दिखता है भक्त लोग जैसे शरीर छोड़े, लेकिन गोलोक वृंदावन में उनके बड़ी स्वागत होता है, इसी जगत में गोलोक वृंदावन से जब राधा कृष्ण इसी जगत में किसी मंजरी किसी सखी को यहाँ पर भेजते हैं, बोले जाओ जगत में हरि कीर्तन प्रचार करके आओ, जब भक्त लोग इधर हरि कीर्तन प्रचार करते हुए अनंत जीवों को कृष्ण भजन में लगा करके जब गोलोक वृंदावन में वापस जाता है वहां पर स्वागत होता है उनको, हाँ वहां स्वागत करते हैं, इसलिए कहते उनका महामहोत्सव है, तिरुभाव महामहोत्सव है, इसलिए
कहते भैया हम देखते हैं भक्त लोग मरते हैं, कहते हम देखते हैं भक्त भी मरते हैं, हम भी मरते हैं, भक्त भी मरते हैं। तब मैंने उदाहरण दिया, जैसे एक बिल्ली देखना है कि बिल्ली अपना बच्चे को मुंह से पकड़ता है, एक बिल्ली अपना बच्चे को देखे उनके मुंह से पकड़ करके यहाँ से यहाँ वहां से वहां ले जाता है, है ना? लेकिन जब बिल्ली अपना बच्चे को पकड़ता है, बच्चों को बड़ा खुश होता है, मैया बच्चों को पकड़ा है। लेकिन वही बिल्ली जब किसी चूहे को पकड़ता है, जब वही बिल्ली किसी चूहे को पकड़ता है उसको प्राण ले लेता है। एक ही मुंह में वो जो बिल्ली बच्चे को और चूहे को पकड़ता है, कि उसी तरह जो काल है, हम देखते हैं कि साधारण व्यक्ति भी शरीर छोड़ता है और एक भगवान का भक्त भी शरीर छोड़ता है, लेकिन भक्तों का जो शरीर छोड़ना है वो काल का सिर नहीं, काल से ऊपर है। उनके लिए तो गोलोक वृंदावन से रथ आता है और उनको रथ में बैठा करके भगवान का धाम में ले जाते। इसलिए भागवत में भगवान की कथा को यहाँ रसायन बताया। ये कथा को अगर कोई पाठ करेगा तो हाँ पा फा बा भा और जो माँ है ये सब के सब धन्य हो जाएगा। उनको परिश्रम नहीं, व्यर्थता नहीं, जन्म नहीं, मृत्यु नहीं। कहते भगवान कहते माँ एक कथा सुनते सुनते पहले श्रद्धा, उसके बाद भक्ति, फिर भगवत प्रेम, यही कथा श्रवण करते करते जीव भव सागर से पार हो जाते हैं। इसलिए भागवत में कथा को अमृत भी बताया। कहीं तो शराब मदिरा है, कहीं उनको औषधि बताया, कहीं रसायन बताया, और भागवत में कहीं कहीं भगवत कथा को अमृत भी बताया। कहते अमृत कौन कहती है? बोले गोपियां कहती हैं। बोले भगवान की कथा नहीं, भगवान की कथा ये अमृत है। इसलिए कहती ये गोपियां, कहती ये गोपी गीत में गोपियां कह रही है। बोले क्या कह रही है? बोले तब कथा अमृतम तप्त जीवनम कभी भी अथब कथा बना कभी बैठे ये कथा सुनने के लिए क्यों आए? अगर घर में बैठे हुए होते, कहीं अगर अपना बिजनेस करते, कम से कम कुछ तो यूरो मिलता, हाँ कम से कम हमें कुछ यूरो डॉलर मिलता। लेकिन हम यहाँ पर दो दो घंटा बैठेंगे, हम किस लिए बैठे, हमारे क्या लाभ होगा? तब गोपियां कहते भैया लाभ ही लाभ है। गोपियां कहते विष्णु भाई नुकसान नहीं, अगर सबसे ज्यादा कहीं लाभ है
गोपियां कहती हैं ये कथा में तुमको जितने लाभ मिलेगा और उतना लाभ तुमको कहीं नहीं मिल सकती, कहीं नहीं मिल सकती है, ये कृष्ण कथा में तुम्हारी जो लाभ है। कहते पहला लाभ क्या है, वो कह रही है सात लाभ तुमको होगा, तुमको सात लाभ मिलेगा ये कथा कर सुने के। तो वो एक एक गिना रही है गोपियां ये क्या क्या लाभ है भगवान की कथा में। कहते पहला लाभ है बोले तब कथा अमृतम, जगत में हम कोई मरना चाहते हैं, कोई मरना चाहते हैं मरे नहीं, अगर आपको बोले मरने का नाम सुनते घोड़ा उठता है, अगर कहीं देखा कहीं राइट कोई फाइट हो रही देश देश में लड़ाई भैया हम मर नहीं जाए, हाँ? मरने का नाम सुनते हम घबराते हैं, हम कोई भी नहीं मरना चाहते हैं, हम चाहते हैं सब के सब अमर बनने के लिए, हाँ? सब चाहते हैं अमर बनने के लिए। इसलिए गोपियां कहती है कथा का जो सर्वप्रथम फल है तब कथा अमृत, कले श्याम सुंदर तुम्हारे कथा नहीं ये अमृत है, इसलिए ये भगवान की कथा को एक अमर कथा, इसलिए भागवत को इसको अमर कथा बताया, क्योंकि शंकर जी माता पार्वती को ये अमरनाथ में उन्होंने ये कथा सुनाए थे, इसलिए उनको ये कथा अमर कथा है। शंकर जी स्वयं कहते बोले पार्वती जब से मैंने ये भागवत कथा सुनी है तब से मैंने भी अमर बनना है। तो पार्वती क्या कहती है बोले मुझे भी सुना दो, हाँ? मैं भी अमर बन जाऊं, आप तो अमर बन गए और मैं मरती रहती हूँ, हाँ? पहले सती थी, सती शरीर त्याग करके फिर पार्वती बनी, कल एक जीवन जीवन नहीं कितने जीवन से शरीर छोड़ रही मर रही, कल ये कथा हमें भी सुनाओ मैं भी अमर बन जाऊंगी आप भी दोनों अमर बने, बोले चलो तेरे को अमरनाथ में अमर कथा सुनाएंगे। इसलिए एक अमरनाथ है जहाँ पर शंकर जी पार्वती को अमर कथा सुनाए थे, इसलिए इसका नाम ये अमर कथा बताया। इसलिए यदि ये कथा का पहला फल है तब कथा अमृत, पहले अमर बना। इसलिए श्री सुखदेव गोस्वामी परिचित महाराज को यही कथा सुनाए, बोले तुमको कुछ भी करने का जरूरत नहीं, हाँ? इसलिए श्री परिचित महाराज उनको जब अभिशाप हुई, उनको श्रृंगी ऋषि ने जब अभिशाप दिया तुम सप्तम दिवस में तक्षक काटेगा, तो परिचित महाराज तो कुछ कर सकते थे, परिचित महाराज साधारण व्यक्ति नहीं थे, परिचित महाराज वो यज्ञ कर सकते तक्षक, उसको बाद में उनको बेटा जन्मेजय ने सारे सांप को मार डाले, वो तक्षक को भी मारना चाहते थे, जो सांप काटने वाला था उसको भी मारना चाहते थे, लेकिन वो इंद्र का सिंहासन में जाकर के एकदम लपट गया और इंद्र सिंहासन समेत आ रहा था वो यज्ञ में आहुति के लिए। इसलिए परिचित महाराज सर्पों को मारने के लिए कर सकते थे, नहीं तो मृत्युंजय का कवच को पढ़ सकते थे, जो मृत्यु का जय कर लोगे, हाँ? उसके लिए बहुत कुछ उपाय था, नहीं मारने के लिए उनके पास बहुत उपाय था, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं किया, नहीं ठाकुर जी की बड़ी कृपा है, ठाकुर जी की बड़ी कृपा, क्योंकि एक व्यक्ति मरने से पहले एक मुहूर्त पहले उसको पता ही नहीं पड़ता मरेगी, कोई बोल सकता है एक मिनट के बाद में क्या होगा नहीं होगा, मरने से पहले किसको पता नहीं चलता, हाँ? लेकिन ठाकुर जी की विशेष कृपा है, मेरे को सात साल के लिए पहले पता चला मैं मरने वाला हूँ, इसलिए समय को कृष्ण कथा में लगाए, भगवान की कथा में समय को बिताते गए। इसलिए श्री सुखदेव गोस्वामी बोले बोले परीक्षित तेरे को कुछ भी करने का जरूरत नहीं, केवल बैठो कथा सुनो, कथा श्रवण करते करते जब तक तुमको ये अनुभूति नहीं हो जाया मैं भगवान को पास में पहुंच गया तब तक मैं नहीं छोड़ूंगा, इसलिए जब अनुभूति होगी संसार से मैं निकल गया तब उठ गया। और सचमुच से परीक्षित महाराज कथा सुनते सुनते श्री सनातन गोस्वामी बृहद भागवतामृत में कहते हैं, हाँ? बृहद भागवतामृत में कहते हैं कथा सुनते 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 उनके लिए गोलोक वृंदावन से रथ आया और बड़े सुंदर उन्होंने गोपी रूप को धारण किया, कथा सुनते सुनते उन्होंने एक सुंदर गोपी स्वरूप को धारण करते करते वो सीधा गोलोक वृंदावन गए, कथा सुनते सुनते भगवत धाम प्राप्ति हो गई। इसलिए बोले भगवान की कथा के लिए अमृत है
और ये कथा को जिन जिन्होंने सुने हैं, जिन जिन्होंने कथा को सुने अब भागवत में सुने होंगे, पद्म पुराण में गोकर्ण ने ये कथा को धुंधुकारी को सुनाया। जब उन्होंने धुंधुकारी को सुनाया कथा के, वहां पर जितने लोग बैठे हुए थे कथा में, जितने लोग बैठे हुए थे, ये सबके सबके लिए उनको वैकुंठ से रथ आया, ये सबके सब उधर पर चले गए। जितने लोग कथा सुन रहे थे, बोले श्री राधा विनोद बिहारी जीव की जय। जब श्री चतुसर कथा सुनाए हरिद्वार में, चतुसर जब कथा सुनाए नारद जी को, कहते वहां पर जितने लोग कथा कथा में बैठे हुए थे, कहते वहां के एक पशु पक्षी कीड़े मकोड़े भी ये भगवत धाम को प्राप्त हो गए, पशु पक्षी तक भी भगवत धाम को प्राप्त हो गए ये कथा श्रवण करके। और जब से कथा सुनाए गोलोक वृंदावन से, पूरा राधा कृष्ण और ब्रज गोपियां ये संपूर्ण संपूर्ण गोलोक वृंदावन से उतर कर वहां आ गए, और सबके सब नाच रहे थे, कीर्तन कर रहे, हरि बोल कर रहे थे। प्रणिताई गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल। इसलिए भगवत कथा में इतने शक्ति है। और श्री स्कंध पुराण में बताए, स्कंध पुराण की कथा कथा की महिमा बताए, जब कृष्ण ये संसार छोड़कर चले गए, कृष्ण के जितने महिषियां थी, रुक्मिणी सत्यभामा कालिंदी मित्रविंदा रुक्मिणी सत्यभामा, ये बड़े दुखी है, हाँ ये लोग बड़े दुखी है, लेकिन जमुना जी को देखा है तो बड़े खुशी है। बोले जमुना तू इतना खुशी कैसे, तुम भी कृष्ण प्रिया हम भी कृष्ण प्रिया, और कृष्ण ये संसार को छोड़ करके चले गए, हम इतने दुखी, लेकिन तू तो दुखी है। तब काली जी कहती है, बोले राधा रानी की कृपा से मुझे पता है कृष्ण कहीं नहीं गए, कृष्ण वृंदावन में है। बोले ये कथा को किसको अनुभूति, बोले उद्धव जी को, क्योंकि कृष्ण इसी उद्धव जी को ब्रज में भेज करके ये गोपियों को, ब्रजवासियों को उन्होंने सांत्वना दिया था। हाँ ये उद्धव जी, बोले उद्धव जी कहाँ मिलेंगे, बोले उद्धव जी अभी गिरिराज में, हाँ उद्धव कुंड में, और घास बन करके उद्धव भजन कर रहे हैं। बोले उनको पास में चलो, उनको पास में, सबसे सब उनको पास में गए, और वहां पर बड़े जोर से हम लोगों ने हरि कीर्तन किया। जब उन्होंने जोर से, हाँ भगवान का कीर्तन उन्होंने किया, कीर्तन प्रभाव से श्री उद्धव जी वहां पर स्वयं घास से श्री उद्धव जी वहां साक्षात रूप में प्रकट होते हैं। हाँ उन लोगों ने जब हरि कीर्तन किया, कीर्तन करते हैं, एक मिनट कीर्तन सुन लो, प्रभु जी कितने समय तक कथा करेंगे, यहाँ से दामोदर जी को घर में जाने का ना, वहां कीर्तन करने के लिए जाने का है। हाँ दो मिनट थोड़ा कीर्तन कर लेते राधे राधे दामोदर गोविंद राधे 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 हरि नाम गोविंद राधे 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 गोविंद राधे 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 गोविंद राधे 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 गोविंद राधे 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 गोविंद राधे गोपाल राधे
Thank you.
जब महिषियों ने श्री बजरनाथ परिप्रिय महाराज कीर्तन किया, बोलो कीर्तन का प्रभाव से जो उद्धव जी वो घास बन करके भजन कर रहे थे, श्री उद्धव जी वहां प्रकट हुए। तब महिषियों ने उद्धव जी से प्रश्न किया, बोले उद्धव जी आप ये बताओ अभी हम कृष्ण से कैसे मिलेंगे, अभी कृष्ण हमें मिले कैसे। उद्धव जी ने कहा देखो जो कृष्ण ये ब्रह्मा का एक दिन में कृष्ण एक बार आते हैं, कृष्ण हर द्वापर में कृष्ण नहीं आते हैं, बल हर तृतीया में श्री राम नहीं आते हैं, और हर कलयुग में श्री चैतन्य महाप्रभु नहीं आते हैं, कहते ब्रह्मा का एक दिन में एक बार आते हैं। बोले भाई ब्रह्मा का एक दिन कितना दिन, बोले बहुत लंबा चौड़ा दिन है, क्योंकि 4,32,000 साल ये कलयुग का परमायु, 4,32,000 साल, उसका 2 गुना कर दो ये द्वापर युग हो जाएगा, उसका 3 गुना करो कलयुग का ये त्रेता युग, कलयुग को 4 गुना कर दो होगा सत्य युग, बोले इसको पूरा मिलाओ कहते एक महायुग होगा, और ऐसे 71 महायुग में एक मन्वंतर है, और 14 मन्वंतर में ब्रह्मा का एक दिन, मतलब लाख लाख युग बीत जाती है, तब भगवान कृष्ण जगत में एक बार आएंगे। कृष्ण हर द्वापर नहीं आते हैं, हर कलयुग में श्री महाप्रभु नहीं आते हैं, इसलिए ये जो कलयुग है वो साधारण कलयुग नहीं, ये कलयुग में इसको धन्य कलयुग बताया, ये कलयुग का धन्य कलयुग, और ये कलयुग में कोई भी इंसान जन्म लेना नहीं चाहता, कलयुग इतने पाप का युग है, कली मतलब कलह लड़ाई, भाई भाई में, बहू बहू में, पड़ोसी पड़ोसी में, देश देश में, हाँ जहां पर केवल लड़ाई लड़ाई लड़ाई, देश देश में लड़ाई, भाई भाई में, ये कलयुग
इसमें कोई आना नहीं चाहते हैं, लेकिन ये जो कलयुग है, ये कलयुग में तो बड़े बड़े देवता भी ये कलयुग में आना चाहते हैं। बड़े बड़े देवता बोले प्रभु हमें इसी कलयुग में जन्म दे दो, क्योंकि इसी कलयुग में श्री चैतन्य महाप्रभु आए हैं। हर कलयुग में महाप्रभु नहीं आते, और ये कलयुग में महाप्रभु आकर के साधारण प्रेम नहीं, ब्रज प्रेम को, ब्रज प्रेम नहीं गोपियों की प्रेम को, गोपियों की प्रेम नहीं कभी मंजरी भाव को देते हैं। ये इतने दुर्लभ ये कलयुग है, कभी ये कलयुग में सत्य त्रेतया द्वापर, हाँ सत्य त्रेतया द्वापर युग में कठोर परिश्रम करके जीव को जो सौभाग्य प्राप्त होता था, लेकिन कलयुग में केवल हरिनाम संकीर्तन से, सत्य युग में ध्यान के द्वारा, त्रेतया युग में यज्ञ के द्वारा, द्वापर में परिचर्या के द्वारा जो जो वस्तु को प्राप्त करते थे, कलयुग में जीव केवल थोड़ी सी हरि कीर्तन करते हैं, केवल थोड़ी सी हरि कीर्तन, थोड़ा सा सदाचार पूर्वक मांस मछली अंडा प्याज लहसुन शराब, हाँ अवैध स्त्री संग जुआ, हाँ ये गंदे चीज को छोड़ करके केवल थोड़ी सी हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे, बोलो हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। बस थोड़ी सी कीर्तन करते बस बड़ा पार है, इतना आसानी कलयुग में भगवत प्राप्ति। इसलिए कलयुग में सारे देवता लोग जन्म लेना चाहते हैं, हाँ? इसलिए श्री उद्धव जी बोले बोले हर कलयुग में हर द्वापर में कृष्ण ही आते हैं। अभी जो द्वापर में कृष्ण आए थे, अभी त्रेतया में भगवान राम आए थे, राम सब त्रेतया में नहीं आते, इसी इसलिए कलयुग का विशेष महत्व है। बोले मेरे को कृष्ण जाते समय उद्धव जी ने बोले महेशियों ने बताए अभी कृष्ण प्राप्ति का उपाय क्या है, अभी हम कृष्ण को कैसे प्राप्त करें। उद्धव जी बोले जब कृष्ण ये संसार छोड़ करके जा रहे थे मैं भी वहां पर था, मैंने कृष्ण से पूछा बोले कृष्ण अभी तो हमें छोड़ कर तुम जा रहे हो, तेरे विरह को मैं कैसे सहन करूंगा। तब कृष्ण ने कहा देखो एक स्वरूप में तो ये संसार छोड़ करके जा रहा हूं, दूसरे स्वरूप में ये ग्रंथ रूप में ये भागवत रूप में संसार में रह रहा हूं। कलयुग में ये कृष्ण कथा को सुनना, कलयुग में भगवान की कथा को सुनना और मेरे साथ में मिलना एक ही बात है। इसलिए हम कथा नहीं सुन रहे हैं, भगवान को साथ में हम मिल रहे हैं। इसलिए बंगला में कहते हैं हरि कथा है, बोला हरि कहाँ पर, बोला हरि कथा है, बोला हरि वहीं पर है जहाँ पर हरि का कीर्तन है, जहाँ पर भगवान की कथा है। इसलिए नारद जी भगवान से पूछे बोले प्रभु आप कहाँ मिलोगे, आपका स्थान कहाँ पर है। भगवान क्या बोले, बोले नाहम बसामि वैकुंठे योगिनाम हृदय न च मद भक्ता यत्र गायन्ति तत्र तिष्ठामि नारद। बोले हे नारद मैं वैकुंठ में नहीं रहता हूँ, योगियों का हृदय में नहीं। बोले फिर बोले मद भक्ता यत्र गायन्ति जहाँ पर मेरे भक्त लोग मेरी कीर्तन करते हैं मैं वहीं पर रहता हूँ। इसलिए यहाँ पर महिषियों ने कीर्तन किया, उद्धव जी ने कहा कृष्ण ये बात मेरे को बोल कर गए एक स्वरूप में जा रहा हूँ, दूसरे स्वरूप में ये भागवत कथा रूप में जगत में रह रहा हूँ। इसलिए ये भागवत कथा जो श्रवण करेंगे ये कथा से ही भगवान मिलेंगे। तो उद्धव जी को महिषियों ने बोले बोले फिर तो भाग हमें कथा सुना दो, बोले फिर हमें कथा सुनाओ। फिर उन्होंने भागवत कथा सुनाए, भागवत कथा सुनाए तो इस भागवत कथा से ही कृष्ण राधा रानी ब्रज गोपियां कृष्ण के ग्वाल बाल उनका सखा सखी नंद जसोदा सबके सब कथा से प्रकट हुए। फिर महिषियों ने फिर कृष्ण से मिले महिषियों से। इसलिए गोपियां कहती हैं कथा का प्रथम लाभ क्या है, बोले प्रथम कथा का प्रथम लाभ है तब कथा मृतम
ताप्त जीवनाम कभि विरीडिताम कल्मषापहम श्रवणमांगलम श्रीमदाततम भुवि गृणन्ति ते भूरिदायजन। बोले कथा का सात लाभ है। पहला लाभ है तव कथा अमृतम। बोले कथा को जो सुनेगा पहला लाभ अमर वो अमर बनेगा। इसलिए शंकर पार्वती भी अमर बने, सुखदेव गोस्वामी, चतुसन, सौनकाद ऋषि, ध्रुव, प्रह्लाद, ये जितने अम्बरीश महाराज, जितने भक्तों का नाम सुनोगे ये अमर बने कैसे? सारा दुनिया में इनकी नाम जय जयकार क्यों हो रही है? श्री हनुमत लाल जी की इतना जगत में क्यों प्रशंसा है? एक बंदर को ही पूजा करता है, हनुमान को इतने क्यों पूजा कर रहे हैं? इसलिए गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं, बोले जत्र जत्र रघुनाथ कीर्तनम तत्र तत्र कृत पुष्पांजलि। जहां पर भगवान राम की कथा होता है हनुमान जी हाथ जोड़ करके हाँ आंखों से आंसुओं को बहाते हुए राम भक्ति में गदगद होकर राम भक्ति में हनुमान जी कथा सुनते रहते। इसलिए कहीं कथा सुने तो देखना हनुमान जी का पहला तस्वीर वहां पर लगा रहता। पहला तस्वीर कथा देखो जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा, ये ऐसे कैसे हो गए? ये जगन्नाथ ये कृष्ण बलदेव बलदेव सुभद्रा सुभद्रा ये ऐसे कैसे हो गए? बोले एक कृष्ण कथा सुन सुन कर, कहते कृष्ण कथा सुन सुन कर राधा रानी की गोपियों की कथा सुन सुन करके कृष्ण भी द्रवीभूत होकर ऐसे हो गए। कृष्ण प्रेम केवल कृष्ण कथा सुनते सुनते ये भगवान हम एक दिन जगन्नाथ जी की पूरी कथा सुनाएंगे। अभी जगन्नाथ जी का रथ यात्रा आ रहे हैं, पूरा एक दिन जगन्नाथ जी की कथा सुनेंगे। जगन्नाथ ऐसे क्यों बने, जगन्नाथ पुरी का क्या महत्व है, हाँ महाप्रभु क्यों केवल रथ यात्रा में महाप्रभु क्यों ये रथ को खींचते थे, क्या उसमें मतलब है? इसलिए हमारे गुरु जी हाँ सीक्रेट ऑफ रथ यात्रा महाराज और गौरव गोविंद महाराज तो बहुत अच्छी बात बताए। गौरव गोविंद महाराज का कथा सुनकर हमारे महाराज जी गदगद हो गए, इतने बढ़िया गौरव गोविंद महाराज जगन्नाथ जी इतना सुंदर कथा सुना है। इसलिए कहते केवल ये भगवान कथा की महत्व है। इसलिए कहते तब कथा मृतम, कथा का पहला लाभ है जगत में अमरत्व को प्राप्त करेगी। जन्म मृत्यु का चक्कर से चिरकाल के लिए छुटकारा तुमको मिल जाएगी। कथा का पहला लाभ है। बोले कथा का दूसरा लाभ क्या है? बोले तप्त जीवनम, कहते संसार में हम सबके सब दुखी है, कोई संसार में कोई सुखी नहीं है। ऊपर से बोलो कैसे, बोले सिर हिला के ठीक है, अंदर की बात बोलो कोई सुखी नहीं। कोई तन से शरीर से दुखी होगा, नहीं तो कोई मन से दुखी होगा, नहीं तो कोई धन से दुखी होगा, नहीं तो कोई बीवी से दुखी होगा, नहीं तो कोई पति से दुखी होगा, नहीं तो कोई ननद से दुखी होगा, नहीं तो कोई सास से दुखी होगी, नहीं तो कोई बिजनेस से दुखी होगा, नहीं तो कोई काम से दुखी होगा, नहीं तो कोई हाँ कोई सबसे दुखी दुखी, कोई तन दुखी, कोई मन दुखी, कोई धन बिना रहत उदास। संसार में सब दुखी है। इसलिए आध्यात्मिक आदि दैवी आदि भौतिक जन्म मृत्यु जरा व्याधि ये सब के सब संसार में दुखी है, सब दुखी, कोई संसार में सुखी नहीं। आप श्री बुद्ध देव का कथा सुनाओगे हाँ हाँ, कभी श्री गौतम बुद्ध का कथा सुने, गौतम बुद्ध का कथा सुने होंगे। ये गौतम बुद्ध जब जन्म लिया, इनका जब जन्म पत्र दिखाया ना, ज्योतिष ने कहा खबरदार इसको बाहर भेजना नहीं, इसको एक दिन अगर बाहर भेजोगे फिर ये संसार में नहीं रहेगा, साधु बन जाएगा हाँ, इसलिए बाहर नहीं भेजना। इसलिए इसको बहुत बड़े दिन तक गौतम बुद्ध को बाहर नहीं भेजा, क्योंकि बोले ज्योतिष ने कहा बाहर भेजोगे साधु हो जाएगा, घर में नहीं रहेगा। और पिता माता का एक ही बेटा और भविष्य में जो राजा बनने वाले, फिर साधु हो जाएगा तो राज्य को कौन देखभाल करेगा? बोले खबरदार इसको घर में बाहर नहीं भेजना, उसको बाहर नहीं भेजते थे। जब बहुत बड़ा हो गया, एक दिन बोला मेरे को तो एक बार बाहर घुमा करके ले आओ, ये दुनिया तो देखो मेरे घर को अंदर में पड़ा रखे हो। तब उसको पिता माता हाँ कुछ लोगों को द्वारा मंत्री फंत्री दे करके बोले उसको थोड़ी सी बाहर घुमा करके ले आओ। जब पहला दिन वो बाहर में निकला, देखा एक बच्चा का जन्म हुआ है
अब बच्चा जन्म होते ही देखना बड़े जोर जोर से रोता है। बच्चा जब जन्म होता है वाह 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 करके बड़े जोर जोर से रोता है। उसने कहा ये क्या है, ये कौन रो रहा है? बोले एक बच्चा ने जन्म लिया इसलिए बड़े जोर जोर से रोता है। बोले मेरे को भी ऐसे रोना पड़ेगा, मैंने भी रोया था जन्म के समय। बोले सब रोते हैं, बोले सब रोते हैं, तू भी रोया होगा। और थोड़ी दूर गए तो देखा एक व्यक्ति बड़े दुख कष्ट भोग करने बीमारी में तड़फड़ा रहा है, बीमारी में बड़ा दुख भोग कर रहा है। बोले ये किस लिए, ये क्या है? बोले ये बेचारा बड़ा दुखी है और इसको रोग है, बीमारी है। बोले मैं भी ऐसे कभी बीमारी होऊंगा? बोले जगत में तो सबको बीमारी भोगना पड़ता है, सब बीमारी होते हैं, तुम भी ऐसे दुख कष्ट भोग कर। और थोड़ी दूर गए तो देखा एक व्यक्ति शरीर छोड़ दिया और चार व्यक्ति उसको कंधे पर राम नाम सत्य है, गोपाल नाम सत्य है, सत्य बोल गत्य है, सब कोई बात झूठा है। चार व्यक्ति उसको कंधे पर ले जा रहे। बोले ये क्या है? बोले इसने शरीर छोड़ दिया, ये मर गया है, इसके इसको जलाने के लिए ले जा रहे हैं शमशान में। बोले मैं भी एक दिन मरूंगा ऐसे, मेरे को भी चार व्यक्ति कंधे पर ले जाए। बोले सब दुनिया मरता है, तू भी मरोगे। और थोड़ी आगे गए, देखा एक व्यक्ति जो शरीर छोड़ा था, चिता सजाया लकड़ी का और उसको ऊपर लेट आकर के उसको जला दिया, वो एकदम जल रहा है। हाँ वो व्यक्ति जल रहा है, आग अंदर में जल रहा है। बोले ये क्या है? बोले जिस व्यक्ति को देखा वो मर गया था ना, उसको ला करके यहाँ पर जला रहे हैं। बोले मेरे को भी एक दिन ऐसे जलाएगा सब ला करके? बोले हाँ तेरे को भी ऐसे ला करके जलाया जाएगा। देखो उसको ज्योतिष ने क्या बताया था, जिस दिन उसको बाहर निकालोगे तो घर में नहीं रहेगा, साधु बन जाएगा। ललिताई गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल, निताई गौर प्रेमानंदे राधा विनोद बिहारी जी की जय। उसको ज्योतिष ने कहा जिस दिन इसको घर से निकल के साधु बन जाएगा। उसको जब घूम घाम करके नगर को वापस आया ना, घर में आकर बड़े चिंता में पड़ गया। बोले भैया मैं भी एक दिन ऐसे जन्म लिया, मैं भी रोया, एक दिन मुझे भी ये बीमारी में पड़ना पड़ेगा, एक दिन मैं भी बूढ़ा बनूंगा। हाँ और लठिया लेकर के आप देखना, जीवन का सबसे बड़ा दुख है जब कोई बूढ़ा बुरी बनते हैं, जीवन का सबसे बड़ा दुख। कोई नहीं पूछने वाला होता है, ओल्ड हाउस में फेंकते हैं, कोई वहां पूछेगा नहीं। हाँ कोई नहीं पूछता है, इसलिए खाने के लिए असमर्थ हो, आंख में देख नहीं पाता, कान में सुनाई नहीं पड़ता, लेकिन मन में बड़ी इच्छा रहता है, लेकिन इंद्रियां बेकार हो जाती है। ये बुढ़ापा सबसे दुखदायी है। एक दिन मुझे ये बुढ़ापा बनना पड़ेगा, एक दिन मैं मरूंगा तो चार व्यक्ति कंधे पर ले जाएंगे और एक दिन ऐसे मेरे को जला दिया जाएगा। बड़ा चिंता में पड़ गया। अभी सोच रहा है भैया इससे मुझे मुक्ति कैसे मिलेगी, इससे मुझे मुक्ति कैसे मिलेगी। फिर उन्होंने गौतम बुद्ध ने गंभीर चिंता किया। फिर संसार में नहीं रहा, संसार छोड़ दिया, संसार छोड़कर साधु बन गया। अभी मैं जाता हूं, ये जन्म मृत्यु दुख कष्ट जरा व्याधि से हम इसको ऊपर कैसे चले, ऐसे क्या करे जो जन्म हुए नहीं, बूढ़े बने नहीं, कोई जलाए नहीं, इसको ऊपर से हम कैसे जा सकते हैं। फिर उन्होंने कठोर तपस्या की इससे मुक्ति पाने के लिए, इसलिए उन्होंने बोधिसत्व को प्राप्त की। लेकिन एक गलती काम उसने कर दिया, किसी सदगुरु का आश्रय नहीं किया, इसलिए किसी गुरु परंपरा को उसने ग्रहण नहीं किया है। इसलिए उसने बोले बास न रहेगा, बास न बजेगी बंसुरी, ये जन्म लेके तो जन्म मृत्यु होगा, इसलिए मुक्ति बास ब्रह्म ज्योति में लीन हो जा। क्योंकि उन्होंने कि सदगुरु का आश्रय ग्रहण करता तो फिर भगवत भक्ति प्राप्त होता, भगवत प्रेम मिलता। लेकिन कोई सदगुरु को आश्रय नहीं किया तो उसको सही मार्ग नहीं मिला, इसलिए उन्होंने मुक्ति मार्ग को, निर्वाण मार्ग को उन्होंने अपना लिया है। इसलिए यहाँ पर बताए, अगर ये कथा को कोई सुनेगा तो गोपियां कहती हैं बोले तप्त जीवनम,
ये संसार में जो दुख है, हम जो दुख भोग कर रहे हैं, बल्कि केवल भगवान की कथा से ही, केवल हरे कृष्ण महामंत्र से ही जीव को सारे दुख से मुक्ति मिल जाएगी। इसलिए श्री रूप गोस्वामी कहते हैं, श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर कहते हैं, वो क्या कहते हैं, जो हरिनाम है, हरिनाम का तीन स्टेज देते हैं, पहले साधन, फिर भाव, फिर प्रेम। फिर साधन, भाव और प्रेम, कहते साधन अवस्था में ही, कहते ये हरिनाम का दो लक्षण है साधन में, कहते क्लेशग्नि और सुभगा, ये दो लक्षण है। क्लेशग्नि मतलब केवल साधन अगर कोई करेगा तो उसको प्रारब्ध, पूर्व जन्म का जो अप्रारब्ध, जो शुरुआत जो कर्म नहीं हुआ, पाप, बीज, कूट, कदर बीज मतलब उसको जड़ तक भी, ये अविद्या की, ये पाप की जड़ तक भी खत्म हो जाता है केवल हरि नाम का, केवल साधन अवस्था में। और सुभगा मतलब है सही सही कोई साधन करे, जीवन में सारे मंगल मंगल मिले, सारा दुनिया में जय जयकार होगा। और जिस समय भाव अवस्था आएगा, हाँ, बल भाव अवस्था में क्लेशग्नि सुभगा मोक्ष लघुता कृत सुदर लवा, मुक्ति को भी तुच्छ सोचता मानता है, और कहते सुदुर्लभ है। और जो प्रेम अवस्था में जैसे दूध को गर्म करते करते राबड़ी बन जाती है, ऐसे जो भक्ति घनीभूत अवस्था प्राप्त करता है, कहते प्रतिपदम पूर्णामृत आस्वादनम, प्रतिपद में उसको नए नए आनंद मिलेगा। और श्री कृष्णा कर्षण चसा, जैसे जैसे कमल फूल खिलने पर भ्रमर स्वयं आकृष्ट होकर के मधु का आस्वादन करता है, ये हरे कृष्ण महामंत्र करते करते प्रेमावस्था आएगा तो कृष्ण स्वयं आकर्षित तो होकर के भक्तों का प्रेम मधु का आस्वादन करता है, इतने महत्व है। इसलिए गोपियां कहती जो कथा सुनने का जो दूसरा लाभ है, कहते तब कथा मृतम तप्त जीवनम, संसार का जितने दुख कष्ट है तुम्हारे सारे दुख कष्ट से मुक्ति मिल जाए। इसलिए कभी भी रीढ़तम, कभी कथा को बोलने वाले कौन है, बोले साधारण व्यक्ति नहीं, कथा को बोलने वाले स्वयं शंकर जी, स्वयं ब्रह्मा जी, हाँ, कहते स्वयं सुखदेव गोस्वामी, श्रीमान महाप्रभु रूप गोस्वामी, सनातन गोस्वामी, स्वयं हनुमंत लाल जी, गोस्वामी तुलसीदास जी, इन लोगों ने ये कथा को सुनाने वाले साधारण व्यक्ति नहीं। इसलिए कभी भी रीढ़तम बल कलमस अपहम, बोले कलमस मतलब पाप, कभी तुम्हारे जीवन का सारे पाप खत्म हो जाएगी, कभी जीवन में जितने हमें दुख कष्ट भोग कर रहे हैं, बोले कारण क्या है, बोले जीवन में जो दुख कष्ट आता है उसका मूल कारण क्या है, बोले इसका मूल कारण है तुम्हारे पूर्व जन्म का पाप है, ये प्रारब्ध पूर्व जन्म का पाप है। श्री रूप गोस्वामी कहते हैं पूर्व जन्म में हमने जो पाप की है इसको कोई खंडन नहीं कर सकते, पूर्व जन्म का पाप सबको भोगना पड़ेगा। कहते बहुत बड़े के ज्ञानी क्यों नहीं हो जाए, बहुत बड़े ज्ञानी उसको भी प्रारब्ध नहीं छोड़ता है, ज्ञानी को भी ये प्रारब्ध नहीं छोड़ेगा, उसको भोगना ही पड़ेगा। लेकिन रूप गोस्वामी कहते हैं केवल ये कृष्ण नाम ही, कृष्ण कथा ही एक चीज है जो केवल तुम्हारी प्रारब्ध को खत्म कर सकता, और कोई नहीं खत्म कर सकते हैं। जैसे अजामिल कितना पाप किया, पत्नी को छोड़े, बेस्या को साथ में रहा, और बच्चों को पालन करने के लिए चोरी डाकू बदमाशी सब कुछ किया, लेकिन अपना बेटा का नाम केवल नारायण उसने रख लिया, हाँ? और बेटे को नारायण इधर आ जा, नारायण पानी ले, नारायण तू कहाँ, और अंतिम समय में केवल एक बार नारायण नाम ले लिया, उसको सारे प्रारब्ध खत्म, कोई प्रारब्ध कोई पाप को भोगना नहीं पड़ा उसको, कोई पाप उसने नहीं होगा, सब खत्म हो गया उसको। इसलिए भगवत जो नाम है सारे प्रारब्ध को, इसलिए विष्णु दूत ने कहा भगवान का नाम चार ही तरह से कल्याण करता है। इसलिए पहले पहले सारे बच्चों का नाम नारायण ठाकुर का नाम रखते थे, पूछो सब बड़े बूढ़ों का नाम राम कृष्ण गोविंद दामोदर भरत शत्रुघ्न नाम होगा, हाँ, सब स्त्रियों का नाम पहले पहले बड़े बूढ़ों को पूछो सीता गीता लक्ष्मी सरस्वती होगा, लेकिन अभी टिंकी फिंकी रिक्की टुकू सारे पता नहीं, सब उल्टा सीधा जो नाम रखते हैं, सब कुत्तों का नाम, विदेश में कहीं कुत्तों का नाम सब रखते हैं, सब ऐसे कुत्तों का नाम, बच्चों का नाम सब कुत्तों का नाम पर धरवाते हैं, ठाकुर जी का नाम नहीं बल्कि पुराना हो गया सब, ये सब पहले रखते थे, अभी तो हम नए जो क्या है,
इसलिए हम कुत्तों का नाम पर बच्चों को नहीं, बच्चों का नाम सब ठाकुर जी का नाम पर धरवानी चाहिए। इसलिए अजामिल कहते श्री वाल्मीकि जी दशरत्नाकर थे, वाल्मीकि पहले दशरत्नाकर, इतने ब्राह्मण को उसने हत्या की, उनका जनेऊ से कुआं भर गया था, लेकिन नारद से जब मिले, नारद से मिले, बोले तेरे पाप को कौन लेगा, बोले मेरे बीवी बच्चे मेरे पुत्र परिवार, बोले कोई नहीं लेगा, पूछ कर क्या, पूछने के लिए गए तो कोई भी पाप लेने के लिए तैयारी नहीं हुई। हाँ फिर वापस आए, बोले आप सही बता रहे थे, कोई पाप लेने को तैयार नहीं हो, बताओ कैसे उद्धार होगा। बोले बोलो राम, बोले राम, हाँ आप लोग बड़े पुण्यात्मा हो भगवान का नाम बोल रहे हो। लेकिन जब उन्होंने वाल्मीकि को बोले बोले राम, वो राम बोल नहीं पाया, वो राम नहीं बोल पाया क्योंकि बहुत पाप किया था, इसलिए जो पापी है भगवान के नाम को नहीं ले सकते। आप देखना दिन भर बकबक बकबक सारा दिन इधर उधर बात करेगा, लेकिन थोड़ा बोलो ठाकुर का नाम लो, भगवान का बोले नहीं, भगवान का नाम बैठकर नहीं लेगा, सारा दिन उधर उधर के गप्प मारते रहेगा, चुगली करते रहेंगे, लेकिन बोलो थोड़ा ठाकुर का नाम लो, थोड़ा भगवान का नाम जप कर, बोले नहीं, क्योंकि साधारण व्यक्ति भगवान का नाम को नहीं ले सकते हैं। इसलिए भगवान कपिल देव अपना माँ को बोल रहे, बोले माँ भगवान का नाम साधारण व्यक्ति नहीं ले सकता है, बोले कौन ले सकता है, तो भगवान कपिल देव कहते हैं जो पूर्व जन्म में चार ही काम कर चुके हैं पूर्व जन्म में, वही व्यक्ति इसी जीवन में भगवान का नाम ले सकता है। बोले क्या किया है, देखो भगवान कपिल देव क्या कहते हैं, बोले अहो बत सपोच अतो गरियान जत जिहाग्र बर्तते नाम तुभ्यम। हैं बोले अगर किसी कोई व्यक्ति भगवान का नाम ले रहा है, जिहा नहीं जिहा अग्रे, बोले जिहा का अग्र में, संपूर्ण जिहा में नहीं, संपूर्ण जिहा में ले तो बड़े पुण्यात्मा कह रहे हैं, केवल जिहा का अग्र में अगर कोई ठाकुर का नाम कर रहे हैं, क्या समझो, बोले ते है पुह, समझो पहले जन्म में सारे तपस्या उसने कर चुका है, पूर्व जन्म में सारे दान कर चुका है, पूर्व जन्म में सारे उसने यज्ञ कर चुका है, पूर्व जन्म में सारे तीर्थ को उसने घूम चुका है, तब इसी जीवन में कोई भगवान के नाम को वही व्यक्ति ले सकता है। श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर कहते हैं अगर जिह्वा का अग्र जिह्वाग्रे, बोले सपच सपच बोले चंडाल, अगर चंडाल भी क्यों नहीं हो, अगर ठाकुर जी का नाम ले रहा है, समझना ये पूर्व जन्म में बहुत उसने ये सारे कर्म करके आए हैं, तब इसी जीवन में जब रूप गोस्वामी सनातन गोस्वामी महाप्रभु के पास में आए, रूप गोस्वामी सनातन गोस्वामी बोले प्रभु हम तो बड़े पापी बड़े दुष्ट है, कहां मुसलमान का अधीन में हमने काम किया है। जब हरिदास ठाकुर महाप्रभु के पास में आए, बोले प्रभु हम बड़े पापी हम तो मुसलमान, महाप्रभु बोले नहीं, बोले तुम साधारण व्यक्ति नहीं, महाप्रभु बोले तुम क्षण क्षण में सारे तीर्थ में नहा रहे हो, क्षण क्षण में सारे तपस्या कर रहे हो, क्षण क्षण में सारे तीर्थ में भ्रमण कर रहे हो, क्षण क्षण में तुमने सारे दान कर रहे हो, क्योंकि तेरे तुम्हारा जिह्वा के ऊपर में हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, तुम ठाकुर जी का नाम लेते हो, तुम साधारण व्यक्ति नहीं। इसलिए जब भगवान जब श्री नारद जी वाल्मीकि को बोले बोल राम बोलो राम, लेकिन बोल नहीं पाया बोल नहीं पाया क्योंकि वो पापी था ना, वो पापी था, हाँ वो पापी बोल नहीं पाते हैं, बोले तू बोलते था मारा मारा, बोले हाँ, बोले मरा मरा तो कम बोलते, बोले हाँ ये मरा मरा तो बोल सकता हूँ, हाँ इसलिए उल्टा नाम जपत जग जाना, वाल्मीकि भय ब्रह्म समाना, नाम लेत भव सिंधु सुखाई, विचार करह सुमन मन आई। इसलिए उन्होंने मरा मरा करते करते इतने बड़े विद्वान बने, भगवान राम आने से पहले पूरा रामायण को लिख कर पूरी रामायण लिख दिया, आप लव कुश देखे होंगे, हाँ श्री वाल्मीकि लव कुश को रामायण पढ़ाए,
और लव कुश स्वयं भगवान राम को राम दरबार में राम को राम कथा सुना रहे हैं। हाँ, राम को राम कथा सुना रहे हैं। इतने विद्वान बने, बोले कैसे, बोले भगवान की नाम को ग्रहण करते करते इतने भगवत नाम में, इतने शक्ति भगवत नाम में। इसलिए यहाँ गोपियां कहती है कलमसा अपहम, कहते भगवान की कथा जो श्रवण करेगा, भगवान का नाम को जो लेता, यही केवल एक उपाय है जो सारे तुम्हारे पाप को नष्ट कर देगा। इसलिए वाल्मीकि को उन्होंने जो पाप किया था कोई भोगा है कहीं सुनने को मिलता है? ये जगाई माधाई ने जो पाप किया था, आप सुने होंगे जगाई माधाई कथा, कितने पापी थे। जब महाराज चिंता में पड़ गए, इतने पाप कर रहे हैं, कितने काल तक घोर नरक भोगना पड़ेगा। ये जगाई माधाई इतने पाप किया था, चित्रगुप्त को, हाँ, ये जमदूत जाकर चित्रगुप्त को बोलते थे, चित्रगुप्त क्रोधित हो जाते थे, इतने कोई पाप कर सकता है? लेकिन जब महाप्रभु को कृपा से जब जगाई माधाई उद्धार हुए, जब जगाई माधाई भगवान का नाम को लेने लगे, कहते जमपुरी में जम महाराज चित्रगुप्त सब नाच रहे थे, सब नाच रहे थे, बोले महाप्रभु कितने दयालु, कितने कृपालु, इतने बड़े पापियों को, बोले सारे पाप को महाप्रभु ने ले लिया, बोले सारे पाप को मुझे दे दो। लेकिन एक काम करो, महाप्रभु एक शर्त रखा, महाप्रभु एक शर्त रखा, बोले तुम्हारे सारे पाप को मैं ले लूंगा, लेकिन इस शर्त क्या है, बोले आज यदि ना करिस, आज इससे प्रतिज्ञा करो और कोई पाप हम करेंगे नहीं, बोले और कोई पाप हम नहीं करेंगे। जैसे महाकृष्ण गीता में कहते हैं सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम ब्रज, सब सारे धर्म को छोड़ करके जो मेरी शरण में आ जाए। कृष्ण कहते अम त्वम सर्व पाप विमुक्तेषाम, मैं तेरे को सारे पाप से मुक्त कर दूंगा, एक शर्त है और नहीं करना, और करेंगे नहीं पाप, आज से भगवान की भक्ति करेंगे, भगवान का नाम लेंगे, ठाकुर जी सारे पाप को ग्रहण कर लेंगे। हाँ, इसलिए गोपियां कहती हैं कथा का जो तीसरा लाभ है, मतलब कलमस अपहम, जो पाप है तुम्हारी, ये सारे पाप से मुक्त हो जाओ। कलमस अपहम बोले श्रवण मंगलम, चौथा गुण क्या है, बोले भगवान की कथा श्रवण करोगे तो तुम्हारी मंगल ही मंगल है, इसमें कोई अमंगल नहीं है। मंगल भवन अमंगल हरी, भगवान की कथा में किसी तरह से बैठ जाओ, आ करके समझो सारे पाप हमारे दूर होते जा रहे हैं, सारे पाप दूर होते जा रहे हैं और भगवान की भक्ति हमें प्राप्त हो रहे हैं। श्रवण मंगलम, देखो अब एक छोटी कथा सुनाता हूँ, ये रामायण की कथा, मैं पहली बार सुनाया था ये रामायण, वाल्मीकि जी भगवान राम कथा की महत्व को बता रहे हैं। अनजान में भी हम कहीं कथा में बैठे गए, ठाकुर कथा सुन ले, इसका क्या लाभ। बोले एक राजा थे जिनका नाम था, हाँ, कहते सुजज्ञ, और एक रानी थे जिसका नाम थी सत्यवती। ये सत्यवती रानी और जो राजा सुमति और रानी सत्यवती, ये दोनों बड़े भगवान के भक्त है, हाँ, बड़े राम सीता के बड़े भक्त है। एक दिन एक ऋषि था जिनका नाम था विभांड ऋषि, एक दिन वो विभांड ऋषि राजा को राज्य में आया, देखा ये राजा और रानी, देश का राजा रानी है, हमारे पास में थोड़ा ज्यादा पैसा हो जाएगा ना, हम क्या करेंगे, भले ही एक मंदिर स्थापन कर दिया, अपना हाथों से ठाकुर को सेवा नहीं करेंगे, किसी नौकर को पैसा देकर रख लेंगे, किसी नौकर को पैसा देकर रख लेंगे, बोले तुम सेवा पूजा करो, हम अपना हाथों से सेवा पूजा नहीं करेंगे, स्वयं मस्ती मारेंगे, आनंद लेंगे, वो करेंगे। लेकिन वो ऋषि ने देखा राजा है देश का, लेकिन राजा रानी रोज अपना हाथों से ठाकुर जी की सेवा करते हैं, ठाकुर जी की आरती उतारते हैं, ठाकुर जी की भोग बनाते हैं, ठाकुर जी के लिए सुंदर माला बनाते हैं, ठाकुर जी को श्रृंगार करते हैं, ठाकुर जी के मंदिर की साफ कर रहे हैं, ठाकुर जी के लिए फूल तैयार करके लाते हैं, ठाकुर जी की भोग लगा रहे हैं, सारा दिन ठाकुर जी की सेवा, सीताराम की सेवा करते हैं। अगर ज्यादा समय मिल जाएगा, राजा रानी माला लेकर के सीताराम सीताराम सीताराम, हाँ, बोले रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम, जय रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीता, जय जय सिया राम जय जय सिया राम जय सिया राम
जय जय सिया राम जय जय सिया राम जय जय सिया राम जय सिया राम जय जय सिया राम जय रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम जय रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम। दिन भर ठाकुर जी का नाम जप करते हैं, अगर ज्यादा समय मिलता तो क्या करते हैं, राजा वाल्मीकि रामायण को पढ़ते हैं और रानी बैठ करके ठाकुर जी कथा सुनती हैं। ये विभांड ऋषि इसको देख करके बड़ा आश्चर्य लगा, बल्कि एक त्यागी साधुओं को भी इतने भगवान की भक्ति करते हुए नहीं मिलता है, एक त्यागी साधुओं को भी। और ये राजा रानी 24 घंटा में 24 घंटा ठाकुर को सेवा, अपना हाथों में सेवा पूजा, ठाकुर का कथा नाम सारा दिन करते हैं। ये ऋषि को बड़ा आश्चर्य लगा, उन्होंने राजा को पूछे, बोले महाराज आपका जीवन में इतने परिवर्तन, बड़े बड़े ऋषि मुनियों का जीवन में भी देखने को नहीं मिलता, आप दिन रात ठाकुर का सेवा पूजा भक्ति में लगे हुए, इसका क्या कारण है। तब श्री राजा ने बताया, बोले बाबा संतों के सामने कपटता नहीं करनी चाहिए, झूठ नहीं बोलनी चाहिए, मैंने अभी तक अपना जीवन चरित्र किसको नहीं बताया, लेकिन आप साधु हो इसलिए पहला बार आपको मैं अपनी कथा सुना रहा हूं। तो उन्होंने बताया मैं जातीश्वर हूं। जातीश्वर नाम सुने हो? जातीश्वर का मतलब है जिनको पूर्व जन्म की बात जिसको याद रहे, पूर्व जन्म का बात जिसको याद रहे उसको जातीश्वर कहते। मेरा चार जन्म की मेरा बात याद है। चार जन्म की? बोले हाँ, चार जन्म की बात मैं जानता हूँ। बोले कैसे? बोले चार जन्म से पहले मेरा नाम था मालती, मैं बहुत दुष्ट था, बदमाश था, गुंडागिरी, चोरी करना, दारू पीना, मांस खाना, सारे गंदे काम किया, इसलिए मेरे परिवार के लोग मेरे को घर से निकाल दिया। मैं एक जंगल में रह रहा था और मेरी जो पत्नी है इसको देख रहे हो, इसका नाम थी काली, इसने अपना पति को ही हत्या कर दी, इसलिए इसका परिवार इसको भी निकाल दिया। और वो घूमते घामते मेरे पास में पहुंचा, हमने देखा अकेला अकेला जीवन बीत नहीं रहा है, हम दोनों एक साथ में रहे और किसी तरह से जंगल का फल मूल जानवरों को मार करके, चिड़िया को मार करके उनका मांस से अपना जीविका निर्वाह करते थे। एक दिन क्या हुआ, जब हम दोनों एकदम बुढ़ा बुढ़ी हो गई, हमसे और जानवर को मार नहीं पाते, आहार जुटाना बहुत ही कठिन हो रहा, एक दिन देखा हम जहाँ रहते थे उसको पास में वाल्मीकि ऋषि का आश्रम था, हमने देखा कुछ लोगों को एकत्रित होते हुए, बहुत सारे लोग बैठे हुए, हमने बोले भैया इतना लोग क्यों है, क्या कारण है। हम वहां पर गए, वहां पर जा करके देखा, हमने सुना यहाँ पर 9 दिन तक श्री राम की कथा होगी, जो ये राम की कथा सुनने आएंगे कथा के बाद में सभी के लिए प्रसाद का व्यवस्था है, हाँ सभी के लिए प्रसाद तैयारी रहेगा। हमने देखा भैया कोई चिंता नहीं, 9 दिन तो खाने पीने का कोई चिंता नहीं है, क्योंकि बड़े कष्ट से जीवन बिता रहे थे। बोले 9 दिन तो केवल कथा में आओ और कथा में बैठ जाओ, फिर कथा के बाद में प्रसाद मिलेगा, 9 दिन तक तो खाने पीने का कोई चिंता नहीं। हम पति पत्नी जा करके वहां पर केवल खाने का लोभ से हम वहां बैठते थे, अब देखते थे ये कथा कब खत्म होगा और खाना कब मिलेगा, इसी लोभ से। और राम कथा 9 दिन तक हम सुने और भगवान राम सीता के प्रसाद हमें मिला। जब हम दोनों की मृत्यु हुई, अभी हमें जमपुरी में ले गए, जब महाराज चित्रगुप्त को बोले इसका काफी खोलो कितने पाप और पुण्य, चित्रगुप्त ने कहा महाराज ये दोनों ही बड़े दुष्ट है, बदमाश है, ये दोनों ही बड़े दुष्ट थे, ऐसे कोई पाप नहीं किया जो किए नहीं। बोले देखो तो कहीं थोड़ा पुण्य भी तो होगा, उन्होंने काफी को खोले, बोले हाँ थोड़ा पुण्य है, कहीं प्रभु राम की कथा हो रही थी, उन्हें राम कथा सुने और राम प्रसाद को, महा प्रसाद को, भगवान का प्रसाद 9 दिन तक खाए, इतना पुण्य। वो कह रहे हैं हमें पता नहीं था भगवान की कथा की इतने महत्व,
ठाकुर को प्रसाद और कथा की इतने महत्व में पता ही नहीं था। जब महाराज ने हमारे सारे पाप को समाप्त कर दिया, सारे पाप को खत्म कर दिया और हम दोनों को ब्रह्मलोक में भेजा, ब्रह्मलोक में 100 साल तक हम ब्रह्मलोक में गए, वहां का जितने ऐश्वर्य, वहां का जितना भोग, सब भोग ऐश्वर्य को, अथा ऐश्वर्य को भोग किया 100 साल तक। जब वो खत्म हो गया हम दोनों को, हाँ, फिर हम दोनों को भेजा गया स्वर्गलोक में। स्वर्गलोक में भी वहां पर इंद्र इंद्राणी बन करके स्वर्ग का राज्य का सब भोग को हमने भोगा दोना, अथा स्वर्गों को भोग किया ऐश्वर्य को। वहां जब खत्म हो गया हमको अभी इसी मरते जगत में राजा और रानी करके भेजा। अब देख रहे हैं राजा रानी बन करके कितना ऐश्वर्य को भोग कर रहे हैं। हमको अभी चार पहले जन्म में उनको रमा वैकुंठ में भेजा गया था, हाँ, रमा वैकुंठ से 100 साल तक। ऐसे करते करते हमारा 4 जन्म की बात याद है, अभी हमें इस मरते जगत में राजा रानी बने। हमको 4 जन्म की बात याद है, अगर अनजान में भगवान की कथा में बैठ गए, अनजान में ठाकुर जी के प्रसाद खाए, उसका अगर इतने फल हो सकता है, हम राजा रानी ने देखा और समय को बर्बाद नहीं करनी चाहिए। हम दोनों राजा रानी अपना हाथों से ठाकुर जी की सेवा, ठाकुर जी के लिए प्रसाद, ठाकुर जी के लिए मंदिर साफ, ठाकुर जी के लिए माला बनाना, ठाकुर जी के नाम लेना, ठाकुर जी कथा हम सुनते हैं, इसलिए हम कर रहे हैं। अगर भक्ति भक्ति पूर्वक कुछ करेगा तो क्या नहीं होगा। इसलिए यहाँ गोपियां कहती हैं श्रवण मंगलम भगवान की कथा सारे मंगल भवन अमंगल हरि, इतने महत्व भगवत कथा की। बोले श्रवण मंगलम, बोले श्री मदा ततम। गोपियां कहती हैं इसका पंचमा जो फल है श्री मतलब ऐश्वर्य, श्री मतलब शोभा, श्री मतलब सुंदरता, श्री मतलब महिमा, श्री मतलब शोभा। बोले भगवान की कथा सुना सारा दुनिया में तुम्हारी शोभा, सारा दुनिया में जय जयकार होगा। देखो जितने भक्त है ध्रुव प्रहलाद मीरा तुलसीदास हनुमान, क्यों जगत में इतना शोभा है उनकी महिमा, केवल भगवत कथा से ही, ठाकुर जी कथा से। और श्री मतलब होता है पैसा भी है, श्री मतलब मनी, हाँ, इसलिए बोले पैसा चाहते हो, पैसा कहाँ है, बोले नारायण का चरण में, तो लक्ष्मी, लक्ष्मी कहाँ है, ठाकुर जी के चरण में। इसलिए खूब भगवान की भजन करो, आप वृंदावन जाओ, कहीं कहीं जाओ, हमारे गुरु जी को देखो, हमारा भक्ति नारायण गोस्वामी महाराज, वो क्या कोई बिजनेस करते थे, अब गोवर्धन मठ जाकर देखो, अब जाकर नवद्वीप मठ में देखो, अब इस्कॉन में किसी मंदिर में जाकर देखो, अब वृंदावन में आओ, बड़े बड़े आश्रम में देखो, और अब खरबपति जितना पैसा कमा करके जो मंदिर नहीं बना सकते हैं, ये लोग ठाकुर जी के नाम जप करके, हाँ, थोड़ी सी भगवान की भक्ति करके इतने बड़े बड़े वृंदावन में मंदिर जो तो सोच नहीं सकते हो, बड़े बड़े बिजनेसमैन भी इतने बड़े बड़े ठाकुर जी का मंदिर बना नहीं सकते हैं, इतने बड़े बड़े मंदिर बनाए। इसलिए श्री मतलब पैसा, लक्ष्मी, हाँ, और बल भगवान की कथा सुना, संसार की जो आसक्ति सब समाप्त हो जाएगी। इसलिए गोपियां कहती हैं हे श्याम सुंदर, जगत में बहुत बड़ा बड़ा दान है, कोई स्कूल खोल दे, कोई कॉलेज खोल दे, कोई हॉस्पिटल खोल दे, जगत में बड़े बड़े दान है, लेकिन सबसे बड़ा दान क्या है, बोले भूरी दा जना, जो तुम्हारी कथा को दान करते हैं, इससे बड़ा दान जगत में कोई नहीं। इसलिए श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी प्रभुपाद कहते हैं जो माया में जो जीव फंसे हुए संसार में, एक व्यक्ति को ठाकुर जी की कथा सुना करके उसको भगवान की भक्ति में लगा दो, उसमें जितने लाभ है, हाँ, जितने लाभ है, करोड़ों करोड़ हॉस्पिटल स्कूल कॉलेज में खोल करके जो लाभ है उससे करोड़ों गुना ज्यादा लाभ है, क्योंकि एक व्यक्ति को जो भगवान की भक्ति में जो लगा देते हैं, क्योंकि उसका जन्म मृत्यु दुख कष्ट जरा व्याधि चिरकाल के लिए मुक्त होकर के वो ठाकुर जी के पास में पहुंच जाता है। इसलिए जगत में सबसे बड़ा दान है ठाकुर जी की भक्ति को जो दान करती हैं। इसलिए यहाँ गोपियां कहती है हे श्याम सुंदर, जगत में तुम्हारी कथा की जितनी महिमा है, हाँ, तुम्हारी कथा की जितना महिमा जगत में, और इतना महिमा किसी चीज की नहीं, सबसे दाम कीमत है भगवान की कथा की दाम है। बोले श्री हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम राम राम
कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। वहाँ पर है ना, हम यही बोल रहे थे, हम चले जाएंगे। प्रभु कितना बजे क्या करना है? नहीं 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 तो हम उधर कुछ चले जाए, इधर कुछ चले जाए। तो वहाँ तो रात हो जाएगी। वहाँ कितना बजे से कीर्तन करेंगे?